औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यंग एजुकेशन सिस्टम। आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस के टैपिंग टेस्ट के हवाले से कि मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस का टैपिंग टेस्ट कब होगा, उसकी डेट क्या है, क्या इंटरव्यू वाले दिन ही हो जाएगा। मुख्तलिफ सवालात मेरे भाइयों ने कमेंट के अंदर पूछे हुए थे, तो आज की वीडियो के अंदर मैं कंप्लीट इसकी डिटेल आपको बता दूंगा और इंशाल्लाह वैसे ही होगा। तो आपसे सिर्फ यही छोटी सी गुजारिश है, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो अपनी राय का इजहार भी करना है। तो काफ़ी सारी डिटेल जो है चैनल के अंदर मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस के बारे में, उसके पास पेपर का सलूशन भी मौजूद है। काफ़ी वीडियो मैंने डाली हैं कि किस वो सारी वीडियो भी मौजूद हैं कि जिनके अंदर मैंने आपको बताया है कि जो आपका होता है टैपिंग टेस्ट वो किस पोस्ट का होता है, किसका नहीं होता, वो सारी डिटेल जो है वो चैनल के अंदर मौजूद है। अगर आपको वीडियो नहीं मिलती तो आप वहाँ से प्ले लिस्ट बनी हुई है, MES के नाम से एक प्ले लिस्ट पड़ी होगी, वो देख के वहाँ से आपको सारी वीडियो मिल जाएंगी MES की। तो वहाँ पे आप देख सकते हैं वहाँ से कि टाइपिंग टेस्ट किस पोस्ट को होगा। तो मैं आपको बता दूं कि टाइपिंग टेस्ट की जो डेट है वो अलग से नहीं आती होती। टाइपिंग टेस्ट भी इंटरव्यू वाले दिन ही हो जाता है, आपको अलग से एक मैसेज नहीं आएगा बल्कि एक ही आएगा। मैसेज के अंदर जस्ट क्या होगा, अब एक और आगे सवाल क्या शुरू हो जाएगा। अभी जैसे ही मेरे भाइयों को ना मैसेज शुरू आएंगे ना इसके इंटरव्यू के, तो वहाँ पे जस्ट मैसेज आएगा कि आपका जो है इंटरव्यू है लाहौर, कराची, पिशावर, क्वेटा, जहाँ भी है, मुल्तान, तो आप फलां जगह पहुँचे फलां डेट को अपने डॉक्यूमेंट लेके। तो वहाँ पे जस्ट इंटरव्यू का लिखा हुआ होगा। तो मेरे भाई कहेंगे यार यहाँ पे तो टाइपिंग का कुछ नहीं लिखा हुआ। तो भाई आपको जब आपने अप्लाई किया तब क्या लिखा होगा, आपकी टाइपिंग टेस्ट होगा। तो इंटरव्यू वाले दिन ही आपकी टाइपिंग होगी, ये याद रखना। याद रखोगे तो आपका अपना ही फायदा है और टेस्ट के अंदर भी आपको उसी वक्त पता चल जाएगा कि हाँ हमें ये बात बताई गई थी। क्योंकि याद करो, रख कर लिया ना आपने, मेरी बात पे इतमाद किया और आप तैयारी करके गए टाइपिंग की, तो आप इंशाल्लाह कामयाब होंगे। और अगर ऐसे ही मुंह उठा के चले गए तो फिर आपको भी सब पता है कि क्या होना है। तो बाकी हमारी दुआएं तो आपके साथ हैं। फिर मैं बता दूं कि आपकी टाइपिंग इंटरव्यू वाले दिन ही होगी, इंटरव्यू वाले दिन ही आपकी टाइपिंग होगी। तो आपसे मैं फिर वही छोटी सी गुजारिश करता हूँ, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।